ভারত কো স্বাগত করছি মি চিন্ময়ী প্রথমে হেডলাইনস কেন্দ্র মন্ত্রিমণ্ডল অদলবদল পরে দুই কেন্দ্র মন্ত্রীঙ্ক প্রথম ওড়িশা গস্ত কেন্দ্র শিক্ষামন্ত্রী ধর্মেন্দ্র প্রধান ও রেলমন্ত্রী অশ্বিনী বৈষ্ণব জন আশীর্বাদ যাত্রা আরম্ভ সত্যবাদী বকুল বনরে পঞ্চসখাঙ্কু শ্রদ্ধাঞ্জলি পুরীরে পতিত পাবনঙ্ক দর্শন এনএসি পৌর পঞ্চায়েত নির্বাচন একা সঙ্গে করিবাকু দাবি কলে ধর্মেন্দ্র বন্দে ভারত ট্রেন পুরীকু আসিবা নেই প্রতিশ্রুতি দেলে অশ্বিনী ନୂଆ ଓଡ଼ିଶା ଗଠନର ମୂଳକେନ୍ଦ୍ର ହେବ ବକୁଳବନ ସତ୍ୟବାଦୀ ବକୁଳବନ ପରିଦର୍ଶନ ପରେ କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କହିଲେ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ସଂସ୍କୃତି ଓ ନବଜାଗରଣର ଏଞ୍ଜୁଡ଼ିଶାଳ ହେବ ସତ୍ୟବାଦୀ ରାଜ୍ୟ ସହ ମିଶି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର କରିବେ ସବୁ ପ୍ରକାରର ଯୋଜନା ଓ ସହଯୋଗ ଆଫଗାନିସ୍ତାନରେ ତାକତ ଦେଖାଉଛି ତାଲିବାନ ସମସ୍ତଙ୍କ ନଜର କ'ଣ ରହିବ ଭାରତର କୂଟନୀତି ଦେଶର ଆଭିମୁଖ୍ୟକୁ ସ୍ପଷ୍ଟ କଲେ ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରୀ କହିଲେ ଏବେ ପାଇଁ ୱେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଚ୍ ପଲିସି ସେଠାରେ ଥିବା ଭାରତୀୟମାନଙ୍କ ସୁରକ୍ଷା ପ୍ରଥମ ପ୍ରାଥମିକତା ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ନିର୍ବାଚନ ପରବର୍ତ୍ତୀ ହିଂସା ପ୍ରସଙ୍ଗ କୋଲକାତା ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କ ବଡ଼ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଘଟଣାର ତଦନ୍ତ କରିବ ସିବିଆଇ ତଦନ୍ତ ପାଇଁ ଏସ୍ଆଇଟି ସ୍ଥାପନ କରିବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଲେ କୋର୍ଟ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ପହିଲାରୁ ଖୋଲିବ ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିର କୋଭିଡ କଟକଣାରେ ଦର୍ଶନ କରିବେ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁ ମନ୍ଦିର ଟ୍ରଷ୍ଟ ବୋର୍ଡ ବୈଠକରେ ନିଷ୍ପତ୍ତି ଗର୍ଭଗୃହକୁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଙ୍କ ପ୍ରବେଶ ମନା ଏଥର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ନୂଆ ଓଡ଼ିଶା ଗଠନର ମୂଳକେନ୍ଦ୍ର ହେବ ବକୁଳବନ ସତ୍ୟବାଦୀ ବକୁଳବନ ପରିଦର୍ଶନ ପରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ଓଡ଼ିଆ ସଂସ୍କୃତି ଓ ନବଜାଗରଣର ଏନ୍ତୁଡ଼ିଶାଳ ହେବ ସତ୍ୟବାଦୀ ନୂଆ ଓଡ଼ିଶା ଗଠନର ମୂଳକେନ୍ଦ୍ର ହେବ ସତ୍ୟବାଦୀ ବକୁଳବନ ରାଜ୍ୟ ସହ ମିଶି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ସବୁ ପ୍ରକାର ଯୋଜନା ଓ ସହଯୋଗ କରିବେ ବକୁଳବନରେ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଶିକ୍ଷା ପ୍ରଦାନ କରାଯାଉଥିଲା ସ୍ୱାଧୀନତା ପରେ ରାଜ୍ୟର ରୂପରେଖ କିପରି ହେବ ଚିନ୍ତା କରିଥିଲେ ଗୋପବନ୍ଧୁ ଦାସ ଏହାପରେ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ବକୁଳବନ ଶିକ୍ଷା ଆଧାରିତ ସମାଜ ଗଠନରେ ପଞ୍ଚସଖାଙ୍କ ବଡ଼ ଭୂମିକା ଥିଲା ବୋଲି କହିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ନୂଆ ଦାୟିତ୍ୱ ନେବା ପରେ ପ୍ରଥମଥର ଓଡ଼ିଶା ଗସ୍ତରେ ଆସିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଓ ରେଳମନ୍ତ୍ରୀ ଅଶ୍ୱିନୀ ବୈଷ୍ଣବ ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ସେ ଉତ୍କଳମଣି ପଣ୍ଡିତ ଗୋପବନ୍ଧୁ ଦାସଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ସତ୍ୟବାଦୀ ବକୁଳବନ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଗସ୍ତ କରିଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସାଥିରେ କେନ୍ଦ୍ର ରେଳ ଏବଂ ସୂଚନା ଓ ପ୍ରଯୁକ୍ତି ବିଦ୍ୟା ମନ୍ତ୍ରୀ ଅଶ୍ୱିନୀ ବୈଷ୍ଣବ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ଉଭୟଙ୍କୁ ବିଜେପି ରାଜ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟରେ କର୍ମୀମାନେ ଜୋରଦାର ସ୍ୱାଗତ ମଧ୍ୟ କରିଛନ୍ତି ଆଜି ମୋ ପାଇଁ ଏକ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗୌରବର ଦିନ ସୌଭାଗ୍ୟର ଦିନ ଆମ ମନରେ ଗୋଟିଏ ସଂକଳ୍ପନା ଆମେ ପ୍ରଥମ ଦିନରୁ ହିଁ ନେଇଥିଲୁ ଯେବେ ଆମେ ଓଡ଼ିଶା ଆସିବୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ନେବା ସହ ନୂଆ ଓଡ଼ିଶା ଗଢ଼ିବାର ଯେଉଁ ଏନ୍ତୁଡ଼ିଶାଳ ପଣ୍ଡିତ ଗୋପବନ୍ଧୁ ଦାସଙ୍କ ଦ୍ୱାରା 100 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଓଡ଼ିଶାର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ରତା ସଂଗ୍ରାମର ନେତୃତ୍ୱ ନେବା ସହ ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନତା ହେବା ପାଇଁ ଆୟୁଧ କ'ଣ ହେବ ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନତା ହେଲେ ଦେଶ ଆଉ ଆମ ରାଜ୍ୟ କେମିତି ରୂପ ନେବ ତା'ର ବି ପ୍ରସ୍ତୁତ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ତା'ର ଯୋଜନା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ତା'ର ପରିକଳ୍ପନା ତା'ର ପ୍ରୟୋଗଶାଳା ଇଏ ସତ୍ୟବାଦୀ ବକୁଳ ବନବିଦ୍ୟାଳୟ ରୂପ ନେଇଥିଲା ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଏହି ପବିତ୍ର ଭୂମିରେ ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ନେବା ପାଇଁ ଆସୁଛି ମାନ୍ୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଜୀ ଓଡ଼ିଶାକୁ 7ଟି ମନ୍ତ୍ରାଳୟ ଆଜି ଦେଇଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ସ୍ୱପ୍ନ ପୂର୍ବୋଦୟ କିପରି ଭାବରେ ଓଡ଼ିଶା ଆଉ ଏଣ୍ଟାୟାର ଇଷ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କେମିତି ଡେଭଲପ୍ ହେଉ ଆଫଗାନିସ୍ତାନରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ତାଲିବାନ ଶାସନ 2.0 ଏହାସହ ଦେଶକୁ ଫେରିଛି ପୁରୁଣା ଦିନର ଯନ୍ତ୍ରଣା ଦିନ କେଇଟାରେ ତାଲିବାନମାନେ ନିଜ ଅସଲ ରୂପ ଦେଖାଇଛନ୍ତି ଆଫଗାନିସ୍ତାନ ଛାଡ଼ୁଥିବା ଲୋକଙ୍କ ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ କରୁଛନ୍ତି ତାଲିବାନୀ କାବୁଲ ବିମାନବନ୍ଦରରେ ଦେଶ ଛାଡ଼ି ଯିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଲୋକଙ୍କୁ ରୋକିବା ପାଇଁ ଧାରୁଆ ଅସ୍ତ୍ରରେ ଆକ୍ରମଣ କରିବା ସହ ସେମାନଙ୍କ ଉପରକୁ ଗୁଳି ଚଳାଉଛନ୍ତି ତାଲିବାନୀ ଗୁରୁବାର ମଧ୍ୟ ଏହି ଦୃଶ୍ୟ ବିମାନବନ୍ଦରରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଲୋକମାନେ ଭୟରେ ଦୌଡ଼ି ପଳାଉଥିବା ମଧ୍ୟ ଦେଖାଯାଇଛି ବିଶେଷ ଭାବରେ ମହିଳାମାନଙ୍କ ଉପରେ ତାଲିବାନୀ ଆତଙ୍କ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ଦେଶରେ ମହିଳାମାନଙ୍କର କାମ କରିବାକୁ ନେଇ ତାଲିବାନୀମାନଙ୍କ ଚିନ୍ତାଧାରା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବାରେ ଲାଗିଛି
Would that still include women's rights and a democracy? So would you believe in the democratic vote, though? So would people be allowed to vote in women politicians? बंदूक एवं हिंसा बल रे अफगानिस्तान को दखल करिछि तालिबान। एहा परे भी तालिबान को लागिछि सख्त झटका। जदियो तालिबान 20 वर्ष परे अफगानिस्तान को फेरिछि, किंतु वर्तमान तालिबान अर्थनीति दिगरे पूरा कंगाल होइ रहिबो। मंगलवार दिन अमेरिका अफगानिस्तान रो सेंट्रल बैंक रे थिबा 9.5 बिलियन डॉलर बा 706 बिलियन रो अधिक टंका फ्रीज करिछि। अमेरिका 706 बिलियन फ्रीज करबा परे आतंकवादी संगठन तालिबान को एक झटका लागिछि। आईएमएफ अर्थात अंतर्जातीय मुद्रा पांठि तालिबान द्वारा अफगानिस्तान को दिया जाउथिबा फंडिंग उपरे प्रतिबंधक लगाइछि। आईएमएफ एबे 460 मिलियन अमेरिकी डॉलर अर्थात 40 कोटी डॉलर टंकार जरूरीकालीन व्यवहार उपरे रोक लगाइछि। न्यूयॉर्क टाइम्स रो रिपोर्ट अनुसार जो बाइडेन प्रशासन रो चाप परे आईएमएफ एही निष्पत्ति नैछि। तालिबान निकट को किपरि आईएमएफ भंडार पहुँचबनी सेने एपरि निष्पत्ति निया जाइछि। अफगानिस्तान रे तालिबान को किए रोकिबो, ए प्रश्नर उत्तर बोध हुए फौजिर। तबे ए फौजिर रो पूरा कहानी कौन, एहा कौन पाई तालिबान रो चिंता बढ़ाई पारे, आसंतु देखिबा ए रिपोर्ट। पंचिर रो मिलिबो की तालिबान को चैलेंज, वर्तमान मध्य तालिबान रो अधिकार रे नाही पंचिर। तालिबान विरोध रे एकाठी होउछंती नॉर्दर्न एलायंस रो जुथा। तालिबान विरोधी को एकाठी करउछंती अमरुल्लाह सालेह। तालिबान अधिकार पूर्वरु अफगानिस्तान रो उपराष्ट्रपति थिले सालेह। अशरफ गनी को पलायन परे सालेह निज को कार्यवाहक राष्ट्रपति रूपे घोषणा करिछंती। अफगानिस्तान रे विशाल गुइंदा नेटवर्क। अफगानिस्तान तालिबान हाथ को चली जाइछि ओ तालिबान से मानकर परपर चेहरा देखाई पा आरंभ कर देलेनी। एलेटी प्रश्न उठुछि तालिबान विरोध रे केही लड़िबा को प्रस्तुत की। अफगानिस्तान रो पंसी रो तालिबान विरोधी लड़ाई आरंभ हे पारो आभास मिलुछि। इठरे आपण जान रखिबा उचित अफगानिस्तान रो पंसी रे एकमात्र राज्य जोठारे तालिबान रो कब्जा हुई नहीं आउ ए राज्य रु ही नॉर्दर्न एलायंस तालिबानी विरोधी युद्ध देही टाकरा आरंभ करि देलाणी। 2001 परे पूरी थरे संपूर्ण पंसी रे नॉर्दर्न एलायंस रो पताका देखा जाउछि। ए पताका प्रमाणित करूछि पंसी राज्य मध्य तालिबान नगरे मुंडन वाइनी। तालिबान शासन पूर्वरु अफगानिस्तान रो उपराष्ट्रपति थिबा अमरुल्लाह साले राष्ट्रपति गनी को पलायन परे निज को कार्यवाहक राष्ट्रपति रूपे घोषणा करिछंति। अफगानिस्तान रो संविधान अनुसारे से घोषणा करिथिबा कहिछंति। साले मध्य पंसी घाटी रो तालिबान रो प्रखर विरोधी थिबा कमांडर अहमद साय मसूद जाको पंसी रो सिंह बोली कुआ जाय थाय ताकु साले निजरो नायक बोली मने करथि। साले कहिछंति जे निज नायकों सह से केबे हेले विश्वासघातकता करि परिबे नहीं। सेबडे अहमद शाह मसूद को पुअर नेतृत्व रे तालिबानी विरोधी सेना धीरे धीरे संगठित होउछि। नॉर्दर्न एलायंस होउछि तालिबान विरोधी आंदोलन जा 1996 बेले मजबूत होइथिला। प्रथमे ताजिक माने एथिरे सामिल होइथिले, परवर्ती समय रे अन्य अफगानी समूह मध्य एथिरे मिसिथिले। तालिबान को राय पारे मानक भूमिका अत्यंत गुरुत्वपूर्ण थिला। साले तालिबान और पाकिस्तान रो गुइंदा एजेंसी आईएसआई रो घोर विरोधी। तांकर संपूर्ण अफगानिस्तान रे गुइंदा नेटवर्क रहिछि। भारत रो गुइंदा एजेंसी सहित तांकर खूब भल संपर्क मध्य रहिछि। एबे साले को नेतृत्व रे तालिबान विरोधी माने एका छेउछति। से अन्य तालिबान विरोधी शक्ति मानको तांको सह जोग देबा को आह्वान जणाइछति।
এভাবে স্থিতিতে আগুক তাঙ্করি নেতৃত্বে তালিবান বিরোধী বনসির ঘাটির এক আন্দোলনের জন্ম নেই পারে তবে সালে কেতে তালিবানি বিরোধীকে একাঠি করি পারিবে ও তাকে কেতে সফলতা মিলিব তাহি ভবিষ্যৎ নির্ধারণ করিব। ব্যুরো রিপোর্ট অগস্ট। প্রতিবর্ষ অগস্ট 19 অর্থাৎ আজির তারিখে আফগানিস্তানবাসী পালন করে থাকে সেমানকর স্বাধীনতা দিবস। 1919 মসিহা অগস্ট 19 রে ব্রিটিশ শাসন কবলর মুকুলিলা আফগানিস্তান সেই দিবসক প্রত্যেকবর্ষ মনে পকাই থাকে আফগানিস্তানর নাগরিক বিশ্বর যেঠি থিলে বি নিজ দেশর জাতীয় পতাকা উত্তোলন করা সহ জাতীয় সঙ্গীত গান করে থাকে। মাত্র এবে বদলি যাইছে পরিস্থিতি, এবে সে দেশ আতঙ্কি তালিবান কবলরে। দেশ বিদেশে থাকা আফগানি নাগরিক পালন করে পু না সেমানকর স্বাধীনতা দিবস, সেইপা সেমানক মনরে অনেক দুঃখ ও যন্ত্রণা। আজ ভারতের থাকা অনেক আফগানি নাগরিক একাঠি হয়েছিল দিল্লিতে, হাতরে জাতীয় পতাকা ধরে জাতীয় সঙ্গীত গাইলে। মাত্র বর্তমান দেশের পরিস্থিতি নিয়ে সেমানক মনরে থিলা অনেক বেদনা। আজ আমার আজাদি 19 তারিখ, আজ আগস্ট কা আজাদি হ্যায় আমারা। আজ ইয়ে হোনা চাহিয়ে কি মেরা ঝান্ডা উপর করনা হ্যায় সব জগহ মে, ও ভি ঝান্ডা নিচে अभी कुछ नहीं हो गए मेरे। क्या मैसेज देना चाहेंगे तालिबानियों को? कोता कोता है, 25 साल पहले भी ऐसे हालत है। এবে আফগানিস্তান প্রসঙ্গে কোণ রহিব ভারতর কূটনীতি, দেশের আভিমুখ্যকে স্পষ্ট কলে বৈদেশিক মন্ত্রী। ভারত গ্রহণ করেছে ওয়েট আন্ড ওয়াচ পলিসি, নজর রাখছে আফগানিস্তানর পরিস্থিতি উপরে, সেখানে থাকা ভারতীয় মানক সুরক্ষা প্রথম প্রাথমিকতা। The moment we are like everybody else very carefully following developments in Afghanistan. I think our focus is on ensuring the security in Afghanistan and the safe return of Indian nationals who are there. So that is really what has been very much the focus of my own engagements here, talking to the UN Secretary General, to other colleagues who are here, as well as with the US Secretary of State a few days ago. And first of all, while you use the word investment, I mean, for us, it reflected what was a historical relationship with the Afghan people. I think that relationship with the Afghan people obviously continues, and that will guide our approach to Afghanistan in the coming days. At this time, I think these, as I said, these are early days. Our focus right now is on ensuring the safety and security of Indian nationals who are there. I think at this point of time, we are looking at what is the situation, evolving situation in Kabul. Obviously, the Taliban and its representatives have come to Kabul, so I think we need to take it on from there. আফগানিস্তানের তালিবান দ্বারা সৃষ্টি হয়েছিবা সংকটক নিয়ে উত্তরপ্রদেশের সমাজবাদী সাংসদ সফিক রহমান বর্ক, মুসলিম ল বোর্ড এবং অন্য কেতক নেতা তথা ইসলামিক ধর্মগুরু দেওয়া মন্তব্য বিবাদ সৃষ্টি করেছিবা বেলে এবে সেমানকু মুহতোড জবাব দিয়েছেন ডক্টর ইমাম উমর আহমদ ইলিয়াসি। অল ইন্ডিয়া ইমাম অর্গানাইজেসনর মুখ্য ইমাম থিবা ডক্টর ইলিয়াসি আফগানিস্তান প্রসঙ্গে কেন্দ্রর মোদি সরকার যে নিষ্পতি নেউছন্তি তাকে সম্পূর্ণ সমর্থন করিবা সহ যে মানে এ বিষয়ে বিবাদীয় বয়ান দেউছন্তি সেমানকু কড়া সমালোচনা করিছন্তি। আফগানিস্তান প্রসঙ্গে ভারত সরকারক বৈদেশিক নীতি এবং বর্তমানর কার্যপন্থাকু ভারতর সবু মুসলমান সমর্থন করন্তি বলি কহিছন্তি ডক্টর ইলিয়াসি। हमारी सरकार ने जो बहुत अच्छा जो काम किए, दो काम जो प्रायोरिटी के थे, पहला उन्होंने जो हमारे राजनयिक, हमारे जो हम भारतीय वहां जो फंसे हुए थे उनको सबसे पहले भारत बुलाया, सुरक्षित किया। दूसरा उन्होंने फौरी तौर पर ई वीजा की पेश करके तमाम सबकी सहूलत दी। मैं समझता हूं कि भारत सरकार को मुबारकबाद, श्री नरेंद्र मोदी जी को मुबारकबाद कि जो इस वक्त में जो उन्होंने फैसला लिया ये दो, और अभी जो फैसला सरकार लेगी, जो हमारे भारत की डिप्लोमेसी होगी, भारत का मुसलमान उनके साथ है। और मैं कहना चाहता हूं इसमें किसी तरह की कोई भी आदमी हो जल्दबाजी ना करे, किसी तरह का कोई बयान ना दे,
चूंकि ये मामला राजनीति नहीं है, इसमें राजनीति नहीं करनी चाहिए, ये डिप्लोमेटिकली मामला है और सरकार उसको खुद देख रही है, लिहाजा सरकार जो फैसला करेगी वो हमारा सबका फैसला होगा। समय को ब्रेक रो, ब्रेक पर जारी रहेगा खबर। ब्रेक पर स्वागत। बैंक लॉकर भड़ा नेबा संक्रांत नियमें संशोधन आनी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। संशोधित गाइडलाइन अनुसार निया लगे, चोरी, बैंक बिल्डिंग भुशुड़ा किंबा कर्मचारी द्वारा ठकई घटन बैंक दायित्व यार वार्षिक भड़ार 100 गुणा पर्यंत सीमित रहिबो। बैंक गुड़ी को लॉकर भड़ारे ए व्यवस्था सामिल करने को पड़िबो, जेउथिरे एहाकु भड़ारे नेउथिबा व्यक्ति एथिरे कोनोसी बैन किंबा विपज्जनक सामग्री रखी पारिबे नाही। विभिन्न बैंक रो शाखा गुड़ी द्वारा खाली थिबा लॉकर रो तालिका तयारी करबाकु पड़िबो एवं से बाबदरे सूचना कोर बैंकिंग प्रणाली किंबा साइबर सुरक्षा व्यवस्था थिबा कंप्यूटर प्रणाली रे रखिबा को पड़िबो। लॉकर आवंटन रे जेपरि स्वच्छता रहिबो ताहा सुनिश्चित करिबे बैंक। ग्राहकंकु लॉकर आवंटन संपर्कित समस्त रसीद प्रदान करिबा बैंक पई बाध्यतामूलक। लॉकर उपलब्ध नथिले ग्राहकंक ना वेटिंग लिस्ट रे रखी सेमानंक स्टेटस सूचना देबा को पड़िबो बोली संशोधित गाइडलाइन रे कुहा जाइछि। विधानसभा निर्वाचन परवर्ती हिंसा प्रसंग, कोलकाता हाइकोर्ट को बड़ निर्देश, घटनार सीबीआई तदंत करने को कहले हाइकोर्ट। कोर्ट तदारख में सीबीआई जांच पाई कलिकता हाइकोर्ट निर्देश देते, तदंत एसआईटी स्थापन करने को कलिकता हाइकोर्ट निर्देश देते। पश्चिमबंग क्याडर वरिष्ठ अधिकारी दलर अंश होगा कोर्ट कहते। दीदी ममता और टीएमसी सरकार को कोलकाता हाइकोर्ट झटका, राज्य पुलिस हाथ सीबीआई को जीव पश्चिमबंग निर्वाचन परवर्ती हिंसार तदंत भार गणा हेबो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम। ममता सरकार को उपरे नाही भरोसा, हाइकोर्ट करिबे सबु तदंतर प्रत्यक्ष तत्वावधान। निष्पत्ति को राज्य और जातीय स्तरीय बीजेपी नेता स्वागत। पश्चिमबंग में दीदी ममता बानर्जी और नेतृत्वाधीन शासक टीएमसी को बड़ झटका। गत विधानसभा साधारण निर्वाचन रे क्षमता हाथेबा को जाई राज्यव्यापी टीएमसी जो हिंसा और रक्तपात चलाइतिला एबे तार तदंतभार ग्रहण करिवो सीबीआई। विशेष करी निर्वाचन परवर्ती जो हत्या दुष्कर्म इत्यादि घटीतिला तार तदंतभार सीबीआई को देबा पई आदेश देइचंदी कोलकाता हाइकोर्ट। एहा सहित निर्वाचन समय रे एवं परे अन्य जो सब अपराध घटीछि तार तदंत पई एक एसआईटी मध्य गठन करने को कोर्ट आदेश देते, जेउतिरे राज्य क्याडर वरिष्ठ अधिकारी एवं अवसरप्राप्त विचारपति रखा कुहा जाइछि। निर्वाचनी हिंसार तदंत भार सीबीआई को देबा पई हाइकोर्ट रे आवेदन करथिले अनेक आवेदनकारी। एहा सहित जातीय मानवाधिकार कमिशन मध्य एथिपई कोर्टर द्वारस्थ होइथिले जहाँ कोर्ट ग्रहण करी एही आदेश देइछन्ति। देखिए मैं अपनी बात कहना ही शुरू करूंगी कि ये सत्य की जीत हुई है, तो सत्यमेव जयते। पश्चिम बंगाल के लोगों का विश्वास जो है वो आज एक बार फिर जो है वो लॉ सिस्टम पर पूरी तरह से लोग इससे विश्वास कर पाएंगे। एबे यहाँ तदंत सीबीआई को देवा द्वारा सब आड़े खुशी प्रकाश पाई, गणतंत्र रे समस्त निज आदर्श प्रचार करिवार अधिकार रही, मात्र केही हिंसा सृष्टि करिबा उचित नुहे बोली कहिछन्ति केंद्र मंत्री अनुराग ठाकुर। निर्णय का स्वागत करते हैं, निश्चित तौर पर लोकतंत्र में हर किसी को अपनी विचारधारा की बात रखने की, अपनी सरकार की नीतियों को कार्यक्रमों को रखने की आजादी है, लेकिन किसी को मारने काटने की झगड़ा करने की और घायल करने की इजाजत नहीं है। सरकार तथा राज्य पुलिस तदंतरे जानिशुणी अवहेला प्रदर्शन करिथिबारु असंतोष प्रकाश करिछन्ति हाइकोर्ट। तदंतर समस्त डॉक्यूमेंट तुरंत सीबीआई को हस्तांतर करने आदेश दिया जाएगी। निजे कोर्ट उभय सीबीआई एवं एसआईटी तदंतर प्रत्यक्ष तत्वावधान करिबे बोली स्पष्ट करिछंती। एबे पीड़ित लोकों को उपयुक्त न्याय मिलिबो बोली प्रकाश करिछंती बीजेपी मुखपात्र गौरव भाटिया। कि कलकत्ता हाईकोर्ट ने जो पश्चिम बंगाल में
चुनाव के परिणाम आने के बाद हिंसा हुई थी उस पर एक अहम फैसला दिया है। ये जो फैसला है ये 5 न्यायाधीशों की खंडपीठ ने दिया है, ये इसलिए और महत्वपूर्ण हो जाता है। निर्वाचन समय एवं परे टीएमसी गुंडांक द्वारा राज्य रे व्यापक हत्या दुष्कर्म जलापोड़ा एवं संपत्ति लुंठन भली अपराध संगठित होइतिला जहार शिकार होइतिले अनेक बीजेपी समर्थक एपरिकी पूर्वरु हाईकोर्ट का निर्देश रे जो मानवाधिकार कमिशन रा सदस्य माने तदंत करबाकू जाइतिले सेमानक उपरे मध्य आक्रमण होइतिला। एबे सीबीआई एवं एसआईटी तदंत को सब स्तर रे स्वागत करा जाइतिबा बेले निजरा भावमूर्ति सजाड़ाकू टीएमसी तरफ निष्पत्तिर पुनर्विचार पर हाईकोर्ट रे आवेदन करा जिवो बोली कहा जाय छी। ब्यूरो रिपोर्ट अर्गस न्यूज। दीर्घ दिन व्यवधान पर खोलि लिंगराज मंदिर सेप्टेम्बर पहलू श्रद्धालु को दर्शन देवे महाप्रभु मंदिर ट्रस्ट बोर्ड बैठक में एने निष्पत्ति कोविड कटक मानि प्रभु दर्शन करे भक्त। सेप्टेम्बर पहलू खोल लिंगराज मंदिर मंदिर ट्रस्ट बोर्ड बैठक में एने निष्पत्ति दीर्घ दिन व्यवधान पर भक्त भगवान मिलन कोविड कटकणा मानि प्रभु श्री लिंगराज दर्शन करे श्रद्धालु खोर्धा जिलापा अध्यक्षतार मंदिर ट्रस्ट बोर्ड पक्ष बसी बैठक एने निष्पत्ति पूर्व अर्थात अगस्त 23 तारीख में राजधानी अन्य धर्मानुष्ठान खोल को अनुमति मिली। दुई वर्ष है अंधार आमको रखिंट आलोक थी आम अंधार आम एपरी भाव भाव विवल हो देखू मान तो विश्वास भी करूँ आम आखि थी अंध हो जा ठाकुर आशीर्वाद यही गोटा हेब समस्त कोविड नियम मानि समस्ते सानिटाइजर यूज कर दर्शन हो पार ताल बहुत खुशी लगे बोले भावुँ खुशी कथा जे सेप्टेम्बर 1 रु खोलतु एवं तत्सहित सहित मुझे कह प्रशासन को आम नवीन बाबू को जहाँ भल पदक्षेप नहीं खोलतु प्रभान प्रभु पाखे प्रार्थना करी आमती मंदिर बंद न हो कोविड केमती दूर हो जाओ। दिनकू दिन कोरोना संक्रमण ह्रास पाता बेले बीएमसी रो कोविड गाइडलाइन अनुजाई मंदिर खोल कटक श्रद्धालु माने महाप्रभु दर्शन करिबे। कोविड टीकार दुईट डोज नहीं व्यक्ति केवल मंदिर प्रवेश करिपारिबे। भिड़ एड़ाइबा को गर्भगृह दर्शन पर बारण लगा जाइथिबा बेले आड़प काठ निकटर दर्शन पर बैठक में निष्पत्ति होइछि। 1 सेप्टेम्बर रु लिंगराज महाप्रभु दर्शन पब्लिक मानकर श्रद्धालु मानक सुविधा करा जाइछि। कोविड गाइडलाइंस को आधार करी पूर्वरु मंदिर को पूर्ण मात्रा रे बंद करा जाइथला तेणु एबे आरंभ हवा पूर्वरु फुल्ली सैनिटाइज करा जिवो 100 श्रद्धालु एट ए टाइम मंदिर प्रांगण में प्रवेश करिपारिबे। जो माने सेवायत बा सेवारे रहिबे नियोजित रहिबे सेमाने आइदर दुईटा डोज रो वैक्सीन नहींथिबे किबा आरटीपीसीआर टेस्ट करथिबे एवं जो जो भद्र श्रद्धालु माने भीतर को जिबे ता भीतर मास्क पिंधिक रहिबे सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करिबे एवं शांति शांतिपूर्ण भाव से दर्शन करिबे। लिंगराज महाप्रभु जो मंदिर अछंदी ता खोलिले सारा ओडिशा सारा भारत वर्षर लोक माने को आशीर्वाद महाप्रभु हो कोविड कटकणा दूर हो लिंगराज महाप्रभु पाखे आम चिर ऋणी रही सेवायत माने एवं जो भक्त माने आसिबे दर्शन करी तांकर समस्त दुख मेंटेबे। दीर्घ दिन परे खोलिबाकु जाउछि लिंगराज मंदिर महाप्रभु दर्शन करिबाकु आतुर आखिरे चाहि रहिछन्ति श्रद्धालु। भुवनेश्वर कैमरा पर्सन प्रशांत बेहरा सह चिन्मय साहू रिपोर्ट अर्गस न्यूज। समय सरछि पॉजिटिव भारत को एठे रखुछु। नमस्कार।